ऐलान कर दे बड़ा लजीबा है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, बड़ा लजीबा है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, बड़ा लजपाल है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों पे बनता है जमाना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों पे बनता है जमाना या रसूल अल्लाह। कौन है दिवाली फरमाया मम्मा ताला हुबे आल मोहम्मद न माता शहीदा, फरमाया जेड़ा मेरी यार दा प्यार लेके मर गए। कौन है दिवाली फरमाया शहादत दी मौत मर आए मम्मा ताला भुगत आल मोहम्मद न माता काफिरा, फरमाया जेड़ा मेरी यार दा भुगत लेके मरे वो मोमन नहीं काफर मरदा है। अगर मैं गल वादे करके बयान करा कौन है वाली फरमाया जड़ा अली दा प्यार सीने च लेके मर दे ओ शहादत दा दर्जा मिलदा। आमीन दे लाल फरमाया जड़ा मेरी बेटी जारा दा प्यार सीने च लेके मरे। कौन है वाली फरमाया शहादत दा दर्जा मिलदा है जड़ा मेरे पुत्र हसन दा प्यार लेके मर दे। कौन है वाली फरमाया शहादत दा दर्जा ते मुकाम मिलदा है जड़ा मेरे हुसैन दी मोहब्बत लेके मर दे। मेरे ते तेरे नबी फरमाया शहादत दा दर्जा ते मुकाम मिलदा है। अगली गल सुनोगे तड़प जाओगे। फरमाया जड़ा अली दा भुगत लेके मर दे मोमन नहीं काफर मरदा है। जड़ा सारा पाक दा भुगत लेके जावे मोमन नहीं काफर जा रहा, जड़ा हसन पाक दा भुगत लेके जावे मोमन नहीं काफर जा रहा। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين امدادكم امدادكم أجرا جوغم آزادكم در دین و دنیا شادكم یا غوث اعظم دستگیر گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا ناک سارا پیر کامل کاملا را رہنما خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم پناہ بحالِ ما غریباں ہو خدا را یک نگا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی
النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مل کے بڑی الصلاة والسلام عليك يا وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا تو بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات مبارکہ تے ہدیے درود و سلام دا نذرانہ عرض کرنے تو بعد واجب الاحترام سامعین محترم بزرگو دوستو ساتھیو اج دی یہ پاکیزہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ باپ نے اس علاقہ دے اندر انعقاد پذیر ہے جس دا اہتمام محمد منیر صاحب اور محمد عمیر صاحب دیگر جتنے بھی معاونین نے اللہ کریم سارے دی کاوش نو قبول فرما کے اج دی محفل پاک نو ساڈے سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے یقیناً تساں اس علاقے دے رہن والے ہو میں بھی اس علاقے دا رہن والا ہاں اگر محبت نہ بہہ جاؤ تو مینوں گل سنان دا مزہ آئے تہانوں گل سنن دا مزہ آئے چاہے تہاڈے کو دریا نہیں ہے وہ کہا بھائی جان گلاں بات کرے ایتھے بہہ جاؤ وہ کاکا تسی بھی بیٹھو تھلے نیچے بیٹھ جاؤ شاباش بیٹھ جاؤ سارے بیٹھ جاؤ بانی محفل بھی بیٹھ جان یہاں سے سیٹنگ کردیا کردیا تقریر مک جانی یہ کام پہلوں کرنے والے نے بھائی جان محفل پاک دی صدارت فرما دے پیر طریقت راہبر شریعت حضور قبلہ پیر علی حسن صاحب دامت برکاتہم العالیہ نقیب ملت اسلامیہ عالم بعمل حضرت علامہ مولانا قاری علی حیدر صاحب نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ اور ثنا خان بھی تشریف فرمانے یوسف ضیائی برادران دیگر اور بھی جتنے ثنا خان بھائی محمد شان قادری صاحب محمد عمران نقشبندی صاحب کچھ ثنا خانہ نے اپنی حاضری دے لئی تے کچھ سنگیاں نے جے نا شریف دا نذرانہ پیش کرنا ہے میں کو لمبی چوڑی گفتگو کرن دا عادی نہیں تو نہ کرن دا ارادہ رکھنا چونکہ میں تواڈے علاقے دا اگر پھر بھی دل کرے تے تسی جمعے تے بھی حاضر ہو سکدے ہو قرآن مجید فرقان حمید دی آیت کریمہ تلاوت کیتی بھائی عمیر صاحب نے مینوں ایک موضوع بیان کرن دا حکم دیتا خالق کائنات نے ارشاد فرمایا کل سید اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی نے آپ نے کل دا معنی بیان فرمایا تو فرمایا محبوب جی تسی فرما دے ہو محبوب جی آپ فرمائیے پنجابی چاکھا اللہ فرما دے کل سونیا تسی فرما دے ہو لا اسالکم علیہ اجرن میں تواڈے کولوں کسے قسم دی اجرت دا کوئی سوال نہیں کردا الا المودت فی القربا مگر میرے قریبیاں نال مودت کریا جائے ہن کیڑی چیز ہے جدے اجر دی نفی کیتی جا رہی جدی اجرت دی نفی کیتی جا رہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے ماں دا مقام دسیا حضور نے باپ دا مقام دسیا نبی علیہ السلام نے بیٹی دا مقام دسیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے سانو جین دا ڈھنگ دسیا رب دی بارگاہ دا راہ دسیا بدر دا میدان سجیا سرکار صحابہ نو لے کے بدر دے میدان چوہد دے میدان چ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر مقام تے گئے اللہ فرمایا حبیب علیہ السلام جڑیاں تساں قربانیاں دتیاں نا جڑا غلاماں نو دین دا راہ دسیا جے ہن اعلان فرماؤ کہ اے دی میں تواڈے کولو کوئی اجرت نہیں منگدا الا المودت فی القربا مگر میرے قریبیاں نال پیار کریا جے میرے قریبیاں دا حیا کریا جے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے قریبی کون نے ایک پاسے نگاہ مارو تے صحابہ کبار دا جمع غفیرے تے ایک پاسے نگاہ مارو تے حضور دی اہل بیت تے جے صحابہ والے پاسے جاؤ تے سرکار جان دے سن کئیاں میرے یاراں دے بارے بک بک کرنی ہے تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حکمت مبارک تو صدقے جاواں دونوں نبی پاک نے تیاں دے رشتے دے کے قریب کر لیا تے دو کلو تیاں دے رشتے لے کے قریب کر لیا ایک قرابت داری سرکار بنائی تاکہ قیامت تک میرے صحابہ دی عزت حرف نہ آوے ادھر ویکھیا جائے صحابہ قریب نے ادھر ویکھیا جائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی اہل بیت قریب ہے
इल्लल मवद्दत फिल कुरबा दे अंदर उलमा ने किताबा च लिखिया के हजरत मौला अली पाक दी जात है, हजरत इमाम हसन पाक दी जात है, हजरत इमाम हुसैन पाक दी जात है, नबी पाक दी लख्त जिगर हजरत सैयदा जहरा पाक दी जात है। ते सुन्नी दा अकीदा डावा डोल नहीं, नबी पाक दे सहाबा दी वारी आवे, सुन्नी सीना तार के नबी पाक दे सहाबा नाल भी प्यार कर दे, नबी पाक दे अहले बैत दी वारी आवे ते सुन्नी सीना तार के नबी दे घर वालिया नाल भी प्यार कर दे। किसे मैदान चो सुन्नी दौड़दा, जे सहाबा दी वारी आवे ते सुन्नी दा सीना फिर भी हाजर है, जे नबी पाक दी अहले बैत दी वारी आवे ते सुन्नी दा सीना, सुन्नी ते गली गली ऐलान कर दे बड़ा लजीबा है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, बड़ा लजीबा है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, बड़ा लजपाल है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों पे बनता है जमाना या रसूल तेरे टुकड़ों पे बनता है जमाना या रसूल अल्लाह। कौन है दिवाली फरमाया मम्मा ताला हुबे आले मोहम्मद ने माता शहीदा, फरमाया जेड़ा मेरी यार दा प्यार लेके मर गए। कौन है दिवाली फरमाया शहादत दी मौत मरे आए मम्मा ताला हुबे आले मोहम्मद ने माता काफिरा, फरमाया जेड़ा मेरी यार दा भुगत लेके मरे ओ मोमन नहीं काफर मरदा है। अगर मैं गल वाले करके बयान करा कौन है वाली फरमाया जड़ा अली दा प्यार सीने च लेके मर गए उन्हों शहादत दा दर्जा मिलदा। आमीना दे लाल फरमाया जड़ा मेरी बेटी जारा दा प्यार सीने च लेके मरे कौन है वाली फरमाया शहादत दा दर्जा मिलदा है। जड़ा मेरे पुत्र हसन दा प्यार लेके मर गए कौन है वाली फरमाया शहादत दा दर्जा ते मुकाम मिलदा है। जड़ा मेरे हुसैन दी मोहब्बत लेके मर गए मेरे ते तेरे नबी फरमाया शहादत दा दर्जा ते मुकाम मिलदा है। अगली गल सुनोगे तड़प जाओगे, फरमाया जड़ा अली दा भुगत लेके मर गए मोमन नहीं काफर मरदा है। जड़ा सारा पाक दा भुगत लेके जावे मोमन नहीं काफर जा रहा, जड़ा हसन पाक दा भुगत लेके जावे मोमन नहीं काफर जा रहा, जड़ा हुसैन पाक दा भुगत रख के मर गए वो मोमन नहीं काफर मरदा है। सुनिया मुकदरा ते नाल करिया करो, अली पाक नाल भी सुन्नी प्यार कर दे, जारा पाक नाल भी सुन्नी प्यार कर दे, अली दे पुत्रा नाल भी सुन्नी प्यार कर दे, नबी पाक दे सहाबा नाल भी सुन्नी प्यार कर दे। ते सुन्नी गली गली ऐलान कर दे बड़ा लजीबा है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़ों पे बनता है जमाना या रसूल अल्लाह। मैं कमरी वाले ऐलान कर दियो अगर मैं मोहम्मद नो कुछ देना जे तो मेरे कराबतदारा ना प्यार करो, मेरे करीबिया ना प्यार करो। हुण प्यार करन दा तरीका की है,
नबी पाक दे करीबियां ना प्यार करना केंजे इस हानो दसिया साडे वड्डियां जे सुभान अल्लाह बोलो ते गल सैयद आला हजरत तो शुरू करिए। मेरे इमाम सैयद आला हजरत भी दसिया कि नबी पाक दी औलाद ना हजूर दे करीबियां ना केंज प्यार करना है। बरेली का शहर से बरेली की गली मुहल्ले एक वडेरा जब बाबा गुजर रहा तो बाबे ने वेख्या एक नौजवान है जो झंडियां लाता है पाया लाइटा लाता पाया चूना खिलारदा पाया तो बाबा नौजवान के करीब आके कह लगा पुत्रा ए चूना खिलारना लाइटा पाया लाना तो झंडियां पाया लाना खैर है तो नौजवान कह लगा बाबा अज साडे महल्ले महफले मिला दे मुस्तफा है अज साडे महल्ले महफले मिला दे मुस्तफा। बाबा कहता ठीक है चूना लाना चाहिए चूना मिलाद पाक दा चूना सुन्नी नूं नहीं लगदा मिलाद दा चूना सुन्नी खिलारदा तो लगदा दूजियां नूं। बाबा कहंदा जी ला ले ठीक है ते करीब ही पैसे एक डोली। बाबा कहन लगा डोली का की करना है नौजवान कहन लगा बाबा जी इस डोली विच बिठा के ना उन्हां नूं लियाउणा है जिन्हां दा साडी महफिल ते खसूसी खिताब है। बाबा बड़े ताजुब के नाल कहन लगा अच्छा डोली च हाँ जी उन्हें बाबा दूरों आना है। नौजवान कहन लगा बाबा जी दूरों नहीं आना महफल भी इसे मुहल्ले च ही है जिन्हों का खिताब है वह भी इसे मुहल्ले देने। बाबा बड़ा हैरान इसे मुहल्ले का मौलवी इसे मुहल्ले च तकरीर करनी तो इन्ना इस्तकबाल डोली च बिठा के लिया इन्ना अदब। बाबा कहन लगा जवाना खैर तो है इसे महल का मौलवी इसे महल च ही आना तो इन्ना अदब इन्ना इस्तकबाल। नौजवान कहन लगा बाबा इज्जत सफर की नहीं होंगी इज्जत बंद होंगी इज्जत सफर वेख के नहीं करी दी इज्जत इंसान वेख के करी दी इज्जत के काबिल है भी कि नहीं। बाबा कहन लगा अच्छा बई इन्ना इस्तकबाल करना तो वह तारुफ की है। नौजवान कहन लगा बाबा वह तारुफ है वे कि वह मेरे नबी नाल अन्ने वाह मुहब्बत कर रहा है ओनू किसी लख वार को गल की उन्हें कदे जवाब नहीं दिता अपने मुनकरां नू अपने गुस्ताखां नू अपने गल करन वालियां नू पर जो किसी कमली वाले की जात के बारे गल की ना उस दीवाने ने अपनी कलम नू तलवार बना लिया। हुण बाबे नू ख्याल आया होवे ना नाले महफल सुना ते नाले उन्हूं वेख के जावां वह है कौन है इसे मुहल्ले च आवेगा तो डोली च बह के आवेगा। बाबा रुक गया तलब की है कि मैं उन्हूं वेख के जावांगा मिल के जावांगा कौन है दिवाली दे गुलाम जो तो मैं पल्ला वे लाया या डोली चुकन वाले डोली चुकी सैयद आला हजरत दे दरवाजे ते आ गए जो तो मेरे इमाम दे दरवाजे दे बाहर डोली ले आ के रखी मेरा इमाम अपने हुजरे च सज के बाहर आया सैयद आमद रदाया के डोली च बह गए ते डोली चुकन वाले डोली मोंडिया ते चुक ली जो तो मोंडिया ते चुक के डोली वाले डोली लैके जा रहे थोड़ा जिहा सफर किया मेरे इमाम की आवाज आई डोली चुकन वाले डोली नीचे उतार दियो जो डोली नीचे रखेगी मेरा इमाम डोली चो बाहर आया ते डोली चो बाहर आके सैयद आला हजरत ने फरमाया वो डोली चुकन वाले तुहाडे ते सैयद ज्यादा कौन है डोली चुकन वाले तुहाडे ते सैयद कौन है मैनू कमली वाले की खुशबू पई आउंदी जड़ा सैयद दादा ओदिया अखा च अथरू आ गए ते रो के अर्ज की लजपाला मजदूरा कलो मजदूरी लई दी उन्हां दियां जादा नहीं पुछी दियां सैयद आला हजरत बनवाया दसो सैयद कौन है मैं कियामत नूं केड़ा मूंह लैके नबी दे सामने जावांगा जे मेरे नबी ने पुछिया या मदरजा बड़ा दीवाना बनया फिरदास जेड़े सैयदां नूं मैं अपने मोढ़ियां ते चुक के खलांदार आ मदरजा तू मेरी औलाद दे मोढ़ियां ते चढ़ के बैंदा रिहा है मेरे इमाम ने फरमाया दसो सैयद कौन है जेड़ा सैयद दादा सी उन्हें हाथ जोड़ ले ते रो के कह लगा लजपाला नवा नवा बरेली दे अंदर आया मैनू मजदूरी नहीं मिली मैं डोली चुकन वाले दे नाल रल गया है ते गरीबां पर है नबी दी यार
आला उज ते गरीब है नबी दी आला उज गरीब है सैयद ज़ादा जो मेरे इमाम ने सुनिया अपनी पग ला के सैयदादे दे पैरां च रखी हाथ जोड़ जोड़ के माफिया मंगदे सैयदादे ने माफ कीता मेरे इमाम ने फरमाया माफी इंज नहीं लैनी लोग हैरान रह गए वक्त दा इमाम है माफी किंज लैनी सैयद आला हजरत ने हाथ जोड़ के आखिया तू मेरे नबी दी आले हुण तू डोली विच बह जा आमद रज़ा डोली अपने मोढ़ियां ते चुक के लै जे मेरे इमाम सुभान अल्लाह मेरे इमाम फरमाया तू डोली च बह एन करी दे नबी दी आल दा हया मेरे इमाम फरमाया तू सैयदादा तू डोली च बह जा अहमद रजा डोली अपने मोढ़े ते चुक के लेके जावेगा फिर लोगां वेखिया ओ सैयदादा डोली च बह गया मेरे इमाम ने डोली मोढ़े ते चुकी ते मेरे इमाम डोली लेके जा रहे ते कह रहे थे भी नस्ले पाक में है ये बच्चा बच्चा नूर का ये ते भी नस्ले पाक में है ये बच्चा बच्चा ये तू है ऐने नूर तेरा ये सब कराना इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा कमली वाले ऐलान करो मेरे कराबत दारा नल प्यार करे आजे हजूर दे करीबियां ना जेड़ा प्यार करे ते प्यार दा सिला कीए तवज्जो है नहीं जी है ओ बोलो सुभान अल्लाह बलख दा शहर ते बलख शहर दे अंदर एक सैयद ज़्यादा आबाद है अल्लाह करीम ने औलाद दी ते पुत्र ने तियां दितियां ते अखीर वक्त सारियां ते आउंदा सैयद ज़्यादा फोत हो गया जो तो सैयद ज़्यादा फोत होया ते सैयद ज़ादी नू ख्याल आया कि शरीका दे मेहने ते ताने तो बचना चाहिए ते आज भी तुसा वेख्या कि जो शरीक मेहना मर दे ते इंसान दा हाल की होंदा है बस दर्द होंदा भी उदों जो कोई अपना मारे उस सियाने लोगों मिसाल दी है ना एक दिन सोना ते लोहा आपस में बहस शुरू कर ली ते सोना ते लोहा जो बहस शुरू की ना ते सोना कह लगा यार पट्ठी च तेनू भी पाया जाता है ते सुनियारा मैनू भी कटारी च पाउंदा है ते तेनू पट्ठी चो कढ के तेनू भी कुटिया जाता है ते मैनू भी कुटिया जाता है पर जो मैनू कुटिया जाता है मैं नहीं चीखदा मेरी आवाज नहीं आती ते तू क्यों चीखा मारना तू क्यों चीखना लोया कह लगा है तू भी सचा लेकिन जो तेनू सुनियारा कटारी चो कढ के कुटद ना ते जिदे नाल तेनू कुटद वह होंद लोया सोना नहीं होंदा तू सोना है तेनू लोहे की मार वजदी है जो तो तेनू मार पैंदी है ते मारन वाला तेरा अपना नहीं होंदा जो तो मैनू पट्ठी चो कढ के मारिया जांदा ते मैनू लोहे नाल ही मारिया जांदा है ते जो तो कोई अपना मारे चीखा आप ही निकल आउंदियां ने यानी सब तो ज्यादा दर्द होंदा ही जो कोई अपना ताना देवे मेहना देवे उस सैयदादी नू ख्याल आया कि शरीकां दे मेहने ते ताने तो बचन वास्ते मैं होवे ना ते बेटियां नू नाल लवां ते इलाका छड देवां सैयदादी ने बेटियां नू नाल लिया ते बलख दा इलाका छड्या ते समरकंद दे इलाके च गईयां बार बदार च जा रही ते लोगों का बड़ा रश वेख्या हजूम वेख्या एक बच्चे नू जाके सैयदादी कहन लगी रश कादा लगे ते बच्चा कहन लगा जी साडे इलाके दा बड़ा रईस है बड़ा माल ते दौलत वाला बंदा है इहदे कोल जिहड़ा बंदा अपनी जरूरत लैके आवे ते किसे नू खाली नहीं मोड़दा लोग इहदे कोल अपनियां जरूरतां पूरियां करवाउण आउंदे ने ते सैयदादी भी गई ते जाके कह लगी मैं बलख दे रहण वाली हाँ ते मेरे सिर दा साईं फोत हो गया है ये ते तुहानू पहले होना चाहिए जी ओ भाई जान बानीए मैं बुलांदा जे दुध रहण दिओ मजदूरी उदों दई दी है जदों दिहाड़ी पूरी कर ली है साडा जोर सुके संग लवाई आउंदे जिहड़े सुभान अल्लाह भी नहीं आउंदे उहनां नूं दुध पियाई आउंदे
लहजा मेरा वीर जाग वापस तवज्जो फरमाओ भाई। सैयदादी कहन लगी मैं इलाका छड़ के आई हाँ तो मैं हजूर दी आला तो मैंने मकान चाहिए मैंने को रहने वास्ते मकान से क्यामत अते ना आएगा तो नाने मुहम्मद की बारगट तेरी सिफारिश होगी। वो मालदार बंदा कहन लगा बीबी जे तू सैयदादी है ना तो कोई गवाह लिया कोई सबूत लिया कोई दलील लिया कि तू सैयदादी है। दिल टुट गया। सैयदादी वापस आई तो बेटियां मस्जिद बिठाया तो थोड़ा जहा अगे गई ना तो एक जगह पर होर रश वेखिया पुछया ये कौन है उन्हें कह जी ये अग का पुजारी है अग की पूजा करने वाला है आतिश परस्त बंद है ये भी साढ़े इलाके का मजूसी है। सैयदादी जाके कह लगी मैं हजूर की आला तो मैं बलख के इलाके की रहने वाली सा मेरे सिर का साई फोत हो गया मैं तुहाडे इलाके चाहिए मैं रहने वास्ते मकान चाहिए जो मकान देवो तो क्यामत वाले दिन नाने मुहम्मद की बारगाह तुहाडी सिफारिश होगी। वो मजूसी अपने नौकरा कह लगा मेरा फुलाना मकान है तो सैयदादी दे दौ तो उत्थे पर्दे का इंतजाम कर दौ कोई आवे जावे ना ये हजूर की आल है ये नवी दी आल है उत्थे खाण पीन का इंतजाम भी करो कि इन्हों बाहर भी ना जाना पवे। उस मजूसी ने मकान दे दिता कौन एने वाली दे गुलामों रात पै गई तो मजूसी भी सौ गया तो वह मुसलमान बंदा मालदार जरा कहता सी गवाह लिया सबूत लिया कि तू सैयदादी है वह भी सौ गया ये दोवें सौ गए पर सैयदादी सारी रात मुसले ते बह के नाने मुहम्मद ते दरूद ही पढ़ती रही दोवें सुते ते सैयदादी दरूद पढ़ती रही कौन ऐसे वाली दे वेला होया ओ जेड़ा मालदार सी जेड़ा मुसलमान सी जेड़ा कहता सी जा गवाह लेके आ जा कोई दलील लेके आ के तू सैयदादी है अती रात दा वेला होया ने ख्वाब वेखिया कियामत पर पाए नफसा नफसी दा आलम हर बंदा सिर के वाला तो लैके पैरों तक पसीने च शराबूर उन्हें वेखिया जन्नत अंदर एक महल बनया उस महल ते लिखिए मुसलमान दा मकान उन्हों ख्याल आया मैं भी मुसलमान मैं दाखिल होके वेखना की माजरा ये बंदा ख्वाब पिया वेख दे कह लगा जदों मैं मकान दे करीब गया ते मैं वेखिया मेरे आका भी करीब तशरीफ फरमान जदों मैं मकान च दाखिल हो लगा मेरे आका फरमाया रुक जा नहीं जा सकदा अर्द कीती कमली वालिया इत्थे मुसलमान दा मकान है मैं भी मुसलमान मेरे आका फरमाया जे मुसलमान है जा कोई गवाह लेके आ जे मुसलमान जा कोई दलील ते सबूत लेके आ अर्द कीती कमली वालिया केड़ी गलती हुई मेरे आका फरमाया तेरे दरवाजे ते मेरी आल आई सी तेरे दरवाजे ते सैयद लादी आई सी ओदे कोलो गवाह मंगदार तेरे दरवाजे ते सैयद लादी आई ओदे कोलो सैयद आउण दीआं दलीलां ते सबूत मंगदार मेरे आका फरमाया जे तू मुसलमान है जा कोई गवाह लैके आ जदों इहदी गल कीती ओदी अख खुल गई अपने नौकरां नूं कहण लगा जा जल्दी पता करके आ ओ सैयदादी किदे मकान च रुकी है जदों नौकरां जाके पता कीता उहनां आके दस्सिया जिहड़ा साडे इलाके दा मजूसी है सैयदादी उस मजूसी दे मकान च रुकी है ये मालदार बंदा चल के उस मजूसी दे कोल आया जदों दरवाजा खड़काया मजूसी बाहर आया मजूसी कह लगा दस मेरे दरवाजे की लैन आया है कह लगा तेरे घर नबी दी आल आई है मैं मुसलमान मैं नबी दी आल लैन आया साडा हक ज्यादा बनदा है कि असी नबी दी आल दा हया करिए मजूसी कह लगा जा वापिस चला जा मैं सैयदादी तेरे नाल नहीं जान देनी राती ख्वाब बस तू ही नहीं वेखिया राती ख्वाब मैं भी वेखिया चल तेरे नाल नहीं जान देना राती बस तू ही नहीं महल वेखिया
राती महल मामी वेखे है। अगली गल सुनोगे तड़प जाओगे। वो कह लगा वो जड़ा राती महल वेखे है ना जन्नत दे अंदर, वो तेरा ते नहीं वो मेरा है। ए रईस कह लगा यार तू ते कलमा ही नहीं पढ़िया, तू ते है ही मजूसी। वो कह लगा मजूसी सा, मजूसी बोलो मजूसी। रात दी मेरे वेड़े नबी दी याद आई है, मजूसी सा हुण मजूसी नहीं, हुण मजूसी। मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। जेड़ा नबी दी आज दा हया करे रब दी बारगाह चो इनाम भी इन्दे मिल गया। इसे वास्ते मैं कमांगा बड़ा लजीफा है तेरा घराना या रसूल अल्लाह, बड़ा लजीफा है तेरा घराना या रसूल दे टुकड़े खा के पल जाए, हाथ चुक के गवाही दे के आके तेरे टुकड़े पलता है जमाना या रसूल अल्लाह, तेरे टुकड़े पलता है रसूल अल्लाह, बड़ा लजीज़।